ऑल, वेलकम टू बिजनेस लाइफ चैनल। यह चैनल स्टॉक मार्केट के लिए और व्यापारिक विचारों के लिए बनाया गया है। आज का IDFC फर्स्ट बैंक वर्तमान शेयर की कीमत 28 रुपए है। IDFC फर्स्ट बैंक पर क्या खबरें आती हैं? शेयरों के तरजीही आवंटन के माध्यम से लगभग 2000 करोड़ रुपए जुटाते हैं। QFC के परिणाम पर फर्स्ट बैंक शेयर की कीमत 5% बढ़ जाती है। IDFC फर्स्ट बैंक स्टैंड लोन मार्च 2020 नेट इंटरेस्ट इनकम 1563.50 करोड़ 40.49 रु। IDFC फर्स्ट बैंक वीडियो के YC IDFC फर्स्ट बैंक के माध्यम से खोले गए बचत खाते पर 7% ब्याज देने के लिए ICRA IDFC फर्स्ट बैंक से पिछले कुछ वर्षों से क्रेडिट रेटिंग में पुष्टि प्राप्त करता है कि यह खराब प्रदर्शन कर रहा था। इसके नुकसान थे, यदि आप तिमाही रिपोर्ट जून 2019 में देखते हैं, 611 करोड़ का नुकसान हुआ था। सितंबर 2019 में 676 करोड़ का नुकसान हुआ था। दिसंबर 2019 में 1631 करोड़ का नुकसान हुआ था, लेकिन मार्च 2020 में 76 करोड़ का लाभ हुआ था, जो IDFC पहले बैंक के लिए एक सकारात्मक संकेत है। दीर्घकालिक के लिए लक्ष्य 60 से 70 रुपए होगा। हमें स्टॉक को न्यूनतम 4-5 वर्षों तक रखना होगा। कंपनी प्रबंधन अच्छा है। वी वैद्यनाथन प्रबंध निदेशक हैं, आइए उनके बारे में थोड़ा जानते हैं। वी वैद्यनाथन कैपिटल फर्स्ट लिमिटेड के संस्थापक और अध्यक्ष हैं। उन्होंने मौजूदा थॉक NBFC में एक इक्विटी हिस्सेदारी प्राप्त करके कैपिटल फर्स्ट लिमिटेड की स्थापना की और फिर रुपए की इक्विटी बैकिंग हासिल की। प्रतिष्ठित पी वाबक पिंकस से 2012 में 810 करोड़ और कंपनी के एक सफल खरीद के निष्कर्ष निकाले। 42 साल की उम्र में इस उद्यम के लिए वह ICICI प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के MD और CEO थे और पहले ICICI बैंक के बोर्ड में थे। वी वैद्यनाथन के नेतृत्व में प्रबंधन के नियंत्रण प्राप्त करने पर श्री वी वैद्यनाथन ने रियल एस्टेट वित्त पोषण, विदेशी मुद्रा, ब्रोकिंग, निवेश प्रबंधन के विरासत व्यवसायों को बाहर कर दिया और उन्होंने परिचालन के साथ एक बड़े खुदरा वित्त पोषण संस्थान में कैपिटल फर्स्ट को बदल दिया। The first bank reported profit for the first time in 7 quarters. Net interest margins as well jumped, but there was a decline in the balance sheet that helped. V. Vaidyanathan, Managing Director and CEO, IDFC First Bank, joins us now. Good morning, Mr. Vaidyanathan. I know these are tough times. If you can just tell us what was the extent of moratorium claim and therefore, you know, what kind of pain are you expecting once you come to the third quarter? To the September quarter? We have provided a moratorium to 35% of our customers who have requested. In addition to that, for certain set of customers like the rural customers or certain other category of customers, we have provided a 100% moratorium because it is just not physically possible to collect from them. And in any case, it is difficult for them also to apply to us because the vernacular profile of these customers is not comfortable for applying on internet moratorium and all that. So basically all put together, that's about 35% plus you can take about 7 or 8%. So that you can say about 42-43% would have been the extent of moratorium we would have provided to our customers. Okay. If you can now detail to us what are you expecting in terms of NPAs at all? Do you think that this 35% is the only thing that is vulnerable? And are you prepared with capital for that period, for FY21? Well, the second one is the easy one because we have taken our CET1 capital to 15.5. Note that CET1 is CET1. It doesn't include 81 bonds and all that. So I think that's in a very strong footing with this 2,000 crores of equity raise we did recently. With regard to, NPA, our answer is very simple when I think about this. The retail customers to whom we have provided a moratorium, with the extra 3 months of moratorium that has now come up here, customers do get an opportunity to start earning revenues over the next 3 months, and they got to start honoring installments from September onwards. I do think that this is a very good move by the RBI that has given people time to recoup and start paying installments. With regard to the corporate customers, I do believe that many of them have taken it more precautionarily, and close to about 40% of our corporate banking customers have also availed moratorium. भारत भर में 225 से अधिक स्थानों पर C1 रणनीति एक एसेट स्ट्रेटजी असेट्स ग्रोथ बैंक की योजना रिटेल एसेट बुक को रुपए से आगे बढ़ाने की है। 36,236 करोड़ रुपए से अधिक 31 दिसंबर 2018 अगले 5-6 वर्षों में 100,000 करोड़। इस प्रकार बैंक अगले 5-6 वर्षों में खुदरा पुस्तक संरचना को 34% के मौजूदा आंकड़े से बढ़ाकर 70% से अधिक करने की योजना बना रहा है। आस्तियों का विविधीकरण बैंक की योजना बुनियादी ढांचे के ऋण को कम करने की है। 31 के रूप में 22,710
₹20 दिसंबर 2018 जैसा कि वे परिपक्व होते हैं। सकल यील्ड विस्तार खुदरा ऋण परिसंपत्तियों की वृद्धि थोक ऋणों की तुलना में अपेक्षाकृत अधिक उपज पर के परिणाम स्वरूप बैंक की ऋण पुस्तिका की सकल उपज 9.2% Q2 के अनुसार से बढ़ने की योजना है। FY19 प्रकाशित अगले 5-6 वर्षों में वित्तीय विलय से पहले 12% बैंक अपनी महत्वपूर्ण उत्पाद लाइनों में से एक के रूप में हाउसिंग लोन पोर्टफोलियो का विस्तार करेगा। 2. शाखा विस्तार रिटेल डिपॉजिट्स और कैसर को विकसित करने के लिए बैंक की वर्तमान शाखा गणना 206 से अगले 5-6 वर्षों में 600-700 अधिक बैंक शाखाएं स्थापित करने की योजना है। लंबी अवधि के निवेश के लिए अच्छा है, आप न्यूनतम 5 वर्षों तक खरीद और रख सकते हैं, यह निश्चित रूप से अच्छा रिटर्न देगा। था हमारे वीडियो को लाइक और शेयर। मार्केट से जुड़ी सभी खबरों के लिए हमारे चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमारे अन्य वीडियो देखें। हमने शेयर बाजार के शुरुआती लोगों के लिए एक वीडियो बनाया है और कई और अधिक। धन्यवाद।